हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल HPDC एंड CNC सॉल्यूशन में। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि हमारा जो कूलर होता है उसकी मोटर जो जाम हो जाती है या बैरिंग टूट जाता है उसको हम किस प्रकार से रिप्लेस कर सकते हैं बैरिंग को, या हम मोटर में ग्रीसिंग कर सकते हैं। इसके बारे में आज हम पूर्ण जानकारी देंगे। देखिए आपके सामने एक कूलर है, मैंने इसको सप्लाई दी है, आपको दिखा दूँ। ये जाम है, इस टाइम में चल नहीं पा रहा है, तो मैं इसका अब पूरा कूलर को एक एक करके डिसमेंटल करूंगा और आपको दिखाऊंगा कि किस प्रकार से हम इसमें बैरिंग में ग्रीसिंग कर सकते हैं, या अगर चेक करेंगे तो बैरिंग टूटा हुआ होगा तो बैरिंग को किस प्रकार से चेंज कर सकते हैं। तो इससे पहले कि दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको प्राप्त हो सके। और हाँ दोस्तों, हमें लाइक शेयर और कमेंट्स करना ना भूलें। तो आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। हम देखते हैं कि देखिए हम कूलर खोल देते हैं फटाफट से। इसके जो साइड वाले माउंटिंग मोटर माउंटिंग के जो बोल्ट हैं उनको खोल देते हैं। आप देख पा रहे होंगे मैं किस प्रकार से इनको खोल रहा हूँ। थोड़ी स्पीड मैंने बढ़ा रखी है क्योंकि दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए मैंने कई जगह पर थोड़ी स्पीड को ज़्यादा कर दिया है, जिससे कि वीडियो हमारा छोटा हो जाए। देखिए फटाफट हम खोल देते हैं स्पैनर की सहायता से इसको। इसके बाद में हम इसका बारी बारी से चेक करेंगे इसमें प्रॉब्लम क्या है मोटर में। तो ये किस प्रकार से हम चेक करेंगे वो भी मैं आपको दिखाऊँगा। तो अभी हमने दो साइड से खोल दिया है। तीसरा वाला जो क्लैंप है इसको भी निकाल देंगे हम। 3 और 4 को दोनों को निकालेंगे। देखिए आप देख पा रहे होंगे मैं इसको खोल रहा हूँ, धीरे धीरे करके पूरा खुल जाएगा ये। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि जो कूलर है हमारा, इसकी मोटर मैं माउंटिंग से निकाल रहा हूँ। ये देखिए, थोड़ा प्लायर की हेल्प ले लेते हैं। ये देखिए चारों क्लैंपों के बोल्ट खोल दिए हैं, आप देख पा रहे होंगे। आप देख पा रहे हैं कि हमने जो चारों क्लैंपों के बोल्ट खोले हैं, उसके बाद में अभी मोटर हमारी बाहर आ जाएगी। ये देखिए मोटर बाहर आ गई है। मोटर को दोस्तों हम बाहर लेके आ गए हैं। अब मैं इसको आपको चला के दिखाऊंगा। देखिए मैंने इसके सप्लाई दी है तो ये हल्का सा घूमता है, उसके बाद में जाम हो जाता है। देख पा रहे हैं आप, मैं हाथ से थोड़ा धक्का देके भी इसको चलाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन ये नहीं चल पा रहा है क्योंकि इसमें या तो बैरिंग टूटा है या तो बैरिंग जाम है। ऐसी प्रॉब्लम दोस्तों आपके पास भी बहुत सारी आती होंगी आपके घरों के कूलरों में। तो इसको किस प्रकार से हम सोल्व कर सकते हैं इसके बारे में भी बताएंगे आज। तो सबसे पहले दोस्तों मैं इसको फटाफट से आगे का फ़ैन इसका निकाल देता हूँ। फ़ैन ब्लेड जो है इसको खोल देते हैं। फ़ैन ब्लेड को निकालने के बाद में हमारे पास मोटर बच जाएगी, तो हम मोटर को ही चेक करेंगे। तो किस प्रकार से चेक करेंगे इसके बारे में आपको पता ही है। देखिए सबसे पहले फ़ैन ब्लेड को मैंने निकाल दिया है, ये फ़ैन ब्लेड अलग हो गई है। अब मेरे पास बच गई है मोटर कूलर की। ये देखिए मोटर जाम है, हाथ से नहीं घूम पा रही है ये। आप देख पा रहे हैं मैं इसको घुमाने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन नहीं घूम पा रही है ये। तो इसको अब हम खोलेंगे तो पता लगेगा हमें कि किस प्रकार से। चलिए मैं आपको एक बार फिर से चेक करवा देता हूँ इसको। देखिए मैं इसके कनेक्शन एक बार फिर सप्लाई दे रहा हूँ इसको। आप देख पा रहे हो, देखिए हल्की सी घूमी है, उसके बाद फिर जाम हो जाती है, फिर हल्की सी घूमती है। अब मैंने फिर चला दिया है, ये देखिए फिर जाम हो गई। कभी चलती है फिर जाम हो जाती है, चलती है फिर जाम हो जाती है, इसमें प्रॉब्लम है। अब स्क्रू ड्राइवर की सहायता से दोस्तों मैं इसके पीछे वाले बोल्टों की माउंटिंग को खोल देता हूँ। आप देख पा रहे हैं माउंटिंग को खोलने के बाद में हम आगे इसके और भी माउंटिंग के जो बोल्ट है उनको खोलेंगे, क्योंकि हमें अंदर ही है, इसमें जो बेरिंग है वो अंदर है, तो वो पूरा खोल के ही चेक कर पाएंगे। ऐसे पता नहीं लग पाएगा कि कौन से बेरिंग में क्या प्रॉब्लम है। तो इसके बारे में मैं पूरी बताऊंगा आपको। देखिए मैंने ये 2 स्क्रू खोल दिए हैं इसके। अभी मैं एक इसका जो है कवर को निकाल देता हूँ। हल्का जाम है ये, इसलिए थोड़ा सा चोट मार के निकाल रहा हूँ मैं। ये देखिए ये अलग कर दिया है मैंने। इसका कैपेसिटर इसके अंदर ही लगा हुआ है। ये अंदर से वेंडिंग के जो तार हैं 4 तार वो हैं, और मोटर अब भी जाम ही है मेरी, सेम कंडीशन है इसमें। आप देख पा रहे होंगे वीडियो में। तो चलिए दोस्तों इसको निकाल लेते हैं वायरों को, क्योंकि अब तो काफ़ी सारा इसमें टाइम लगने वाला है। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखें, क्योंकि इसमें आपको बैरिंग चेंज करने की
और बैरिंग में ग्रीसिंग करने की पूर्ण जानकारी मैं दूंगा। तो देखिए मैं फटाफट से आप इसके 4 स्क्रू जो हैं बॉडी माउंटिंग के जो हैं वो खोल देता हूं। आप देख पा रहे होंगे वीडियो में। वीडियो दोस्तों थोड़ा लंबा हो जाएगा क्योंकि इसमें जो है टाइम काफ़ी लगा है। मैंने बहुत कोशिश की है इसको छोटा करने की, लेकिन इससे ज़्यादा कम नहीं हो पा रहा है। तो प्लीज़ इसको लास्ट तक ज़रूर देखें। आपको कभी भी बैरिंग की कोई दिक्कत आएगी कूलर वगैरह में तो आप तुरंत इसको ऐसे कर सकते हैं। कोई इसमें ज़्यादा वो नहीं है कि भाई ज़्यादा प्रॉब्लम है। आप वीडियो को देख के अपने घर के कूलर को खुद ग्रीसिंग कर सकते हैं, क्योंकि जब हमारा सर्दियों का मौसम से गर्मियों का मौसम आता है तो सर्दियों में रखे रखे भी कई बार बैरिंग जाम हो जाते हैं। आप देख पा रहे होंगे मैं हल्की चोट मार देता हूँ इसमें। ये देखिए स्क्रू मैंने सारे खोल दिए हैं। स्क्रू के बाद में जो बैक साइड का कैप है वो निकाल रहा हूँ मैं। इसमें 2 साइड में बैरिंग, एक फ्रंट में है एक बैक में है। तो बैक का जो बैरिंग है ये बैक साइड वाले कैप पे मिलेगा और फ्रंट वाला फ्रंट वाले कैप पे मिलेगा, और बीच में मोटर की वाइंडिंग का है। आप देख पा रहे होंगे। देखिए मैंने निकाल दिया है ये आगे से। ये देखिए अब दिख गया है, रोटर इसमें अलग हो गया है, मोटर अलग हो गई है। आगे कवर आगे है और पीछे का कवर ये रोटर के साथ ही है। तो मैं अब ये तारों को निकालना पड़ेगा मेरे को, क्योंकि तार बिना निकाले ये पूरा कैपेसिटर इसके अंदर से निकलेगा नहीं, और कैपेसिटर नहीं निकलेगा तो ये मोटर बाहर नहीं आ पाएगी। तो मैं फटाफट इनको काट देता हूँ, बाद में जोड़ देंगे इसको। देखिए काटने से पहले ध्यान दे लीजिएगा कि तार किस प्रकार से जुड़े हुए हैं, क्योंकि ऐसा ना हो कि कभी आप काट दें और फिर कनेक्शन में कंफ्यूज हो जाए। वैसे तो कनेक्शन के लिए भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा आपके लिए, ऐसी कोई प्रॉब्लम है नहीं। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, दोनों बैरिंग इसी पे है रोटर पे। एक बैक साइड वाला प्लेट में लगा हुआ है, फ्रंट साइड वाला आगे को है। तो इसमें जो है एक बैरिंग जाम है। अब हम चेक करेंगे कौन सा बैरिंग जाम है या बैरिंग टूट गया है। फ्रंट वाला बैरिंग ठीक है, पीछे वाले बैरिंग पे एक प्लेट लगी हुई है, इसको भी चेक कर लेते हैं एक बार खोल के कि हमारा बैरिंग जाम है या हमारा जो है बैरिंग टूट गया है। तो देखिए दोस्तों ये है बैरिंग सही नज़र आ रहा है, वैसे तो टूटा हुआ नज़र नहीं आ रहा है। एक बार इसको कवर को निकालेंगे उसके बाद ही कंफर्म हो पाएगा। हो सकता है कई बार बीच में से बैरिंग में जो जाली होती है बॉल के पास में, वो जाली क्रैक हो जाती है और वो फंस के चलने लग जाती है। ये देखिए फ्रंट बैरिंग फ्री है इसका, फ्रंट में कोई प्रॉब्लम है नहीं। अगर हमारा बैरिंग सही हुआ तो हम इसको क्लीन कर लेंगे, अगर बैरिंग सही नहीं हुआ तो बैरिंग को चेंज करना पड़ेगा। तो बैरिंग के नंबर भी बैरिंग के ऊपर ही मिल जाएंगे आपको। ज़्यादातर 6202 के बैरिंग होते हैं कूलरों में। अब देखिए मैं इसको निकाल देता हूँ, बैरिंग को शाफ्ट को बाहर निकाल लेता हूँ इससे। ये सेंटर में ठोकें जिससे कि शाफ्ट फैले ना, नहीं तो वह दोस्तों बैरिंग जाम हो जाएगा और शाफ्ट बैरिंग निकल नहीं पाएगा। ये देखिए मैं आपको दिखा पा रहा हूँ कि इसका जहाँ तक है बैरिंग जाम है, आगे वाला सही है पीछे वाला जाम है। ये देखिए पूरा टाइट चल रहा है। जाम इसलिए हो जाता है कि काफ़ी दिन हो गए हैं इसमें ग्रीसिंग नहीं हो पाई है, और ग्रीसिंग नहीं होगी तो जो ग्रीस है वो चलते चलते टाइट हो जाती है और वही बैरिंग को जाम करने लग जाती है। क्योंकि मोटर हमारी जब चलती है तो गर्म होती है दोस्तों, गर्म होती है तो ग्रीस को जो है ये अपने आप वो कर देती है। देखिए मैं अब इसको क्लीन कर देता हूँ। आप इसको डीजल से क्लीन कर सकते हैं या पेट्रोल से क्लीन कर सकते हैं, जो आपके पास उपलब्ध हो उसी से कर सकते हैं। मैं इसको डीजल से साफ़ कर देता हूँ। अगर बैरिंग हमारा ख़राब है तो बैरिंग को हम निकाल लेंगे शाफ्ट में से ठोक के, और बैरिंग निकालने के बाद में सेम नंबर का नया बैरिंग रिप्लेस कर देंगे। अगर बैरिंग सही है तो बैरिंग दोनों को साफ़ कर लेते हैं। अब जब खोला है तो बार बार खोलने की प्रॉब्लम ना आएगी। दोनों बैरिंगों को बिल्कुल क्लीन करना पड़ेगा हमें। ये देखिए ग्रीस काफ़ी जाम हो गया है इसमें, ग्रीस जो है वो गर्म होके मोटर की वेंडिंग गर्म होके और बिल्कुल टाइट हो गई है। ग्रीस टाइट होने से क्या हो गया है कि ये बैरिंग को भी पकड़ रही है। देखिए कितना कचरा निकल रहा है, आप देख पा रहे होंगे। मैं इसको धो रहा हूँ बढ़िया से। अब कुछ बैरिंग फ्री हुआ है थोड़ा, तो धीरे धीरे करके ये निकलेगा। इसमें कचरा, काफ़ी सारा कचरा जमा हो गया है। जो ग्रीस है वो टाइट होके और बिल्कुल हो गया। अब फ्रंट को भी धो देते हैं एक बार। दोनों बैरिंगों में अब ग्रीसिंग करेंगे हम बिल्कुल तरीके से बढ़िया से। अगर बैरिंग चेंज करने हैं तो मैंने पहले भी आपको बताया है कि बैरिंगों को दोनों को निकाल दीजिए आप, और निकालने के बाद में सेम इसी शाफ्ट पे दोबारा ठोक दीजिए और मोटर को असेंबल कर दीजिए। असेंबल करना मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि मेरे इस बैरिंग में प्रॉब्लम है नहीं, तो मैं अभी बैरिंग चेंज नहीं कर रहा हूँ। अभी सिर्फ बैरिंगों को क्लीन कर रहा हूँ मैं। और ज़्यादातर प्रॉब्लम बैरिंग जाम की ही आती है। बैरिंग टूटता बहुत ही कम केस में है, बहुत कम केस में ऐसा होता है कि बैरिंग टूट गया है या कोई दिक्कत आ गई है। लेकिन ज़्यादातर बैरिंगों में क्या होता है, ग्रीस जो गर्म होती है मोटर उससे जाम होने लगती है और टाइट होकर ग्रीस बैरिंगों को पकड़ लेती है और कूलर को घूमने नहीं देती है मोटर को, तो उसकी प्रॉब्लम आती है। देखिए काफ़ी सारा फ्री हो गया, आप देख कितना डस्ट निकल रहा है इसमें, लेकिन ये फ्री हो रहा है अभी धीरे धीरे करके। थोड़ी देर और इसको साफ़ करेंगे बढ़िया से। देखिए
इसकी जो जाली और बोल है इसके पास भी काफ़ी सारा कचरा है, तो इस कचरे को भी हम टेस्टर की सहायता से निकाल देंगे, जिससे कि हम नया जो ग्रीस डालेंगे वो सही से इसमें चला जाए और हमारा जो बेरिंग है वो जाम ना हो। आप देख पा रहे हैं, ये देखिए, इसको साफ़ करेंगे अब, बिल्कुल पीछे वाला फ्री कर देंगे। देखिए बेरिंग मैंने बिल्कुल क्लीन कर दिए हैं, आप देख पा रहे होंगे। देखिए बिल्कुल फ्री चल रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्मूथ बिल्कुल। तो इसका मतलब ये था बेरिंग ही जाम था। अब हम ग्रीसिंग कर देंगे इसमें। देखिए ग्रीस का पाउच मेरे पास है, ग्रीस इस पर लगा के इस प्रकार से और ऊपर से दबाएं नीचे को, जिससे कि दोनों साइड में बेरिंग के नीचे की साइड तक पहुंच जाए ग्रीस। ग्रीस को दबाना पड़ेगा। तो ये ग्रीस करने का तरीका होता है दोस्तों, जिससे कि ग्रीस बेरिंग के दूसरे साइड में भी पहुंच जाता है और दोनों साइड में बराबर की जो होता है ग्रीसिंग हो जाती है। ये देख पा रहे होंगे आप, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये फ्रंट बेरिंग है जिस पे हम ग्रीसिंग कर रहे हैं। ऐसे ही हम बैक बेरिंग पे भी ग्रीसिंग करेंगे, क्योंकि बैक वाला हमारा जाम था तो फ्रंट वाला भी अब हमने खोला है, तो दोनों पे एक साथ ग्रीसिंग कर देंगे कि काफ़ी समय अब दिक्कत नहीं आए। ये बैक बेरिंग हो गया मेरा। बैक बेरिंग पे भी सेम उसी प्रकार से ग्रीस लगा के इस पर दबाएंगे ऊपर से, तो थोड़ा सा नीचे की साइड में जो ग्रीस है वो चली जाएगी। बेरिंग में जो जाली लगी है उस जाली के होते हुए दूसरी साइड में निकलेगी, जिससे कि हमारा जो बेरिंग है वो स्मूथ चलेगा। और ग्रीसिंग का तो बहुत महत्व है ही, आपको भी पता है इस बात का कि बगैर ग्रीसिंग के तो ये काम कर ही नहीं पाएंगे बेरिंग। नया बेरिंग जो होता है उसमें भी ग्रीसिंग ही डल के आती है, तभी वो चलता है। और आप टाइम पे अगर ग्रीस करते हैं बेरिंग में, तो आपके कूलर की, मोटर की और बेरिंग की दोनों की लाइफ बढ़ जाती है। तो साल में एक बार ग्रीसिंग ज़रूरी है, और आप अगर नहीं कर रहे हैं तो भी कर लीजिए, क्योंकि इससे आपके मोटर की लाइफ और बेरिंग की लाइफ बढ़ जाती है। और साथ में आपका जो है एम्पियर भी कम लेगा मोटर, तो आपका बिजली का जो बिल है वो भी कम हो जाएगा। आप देख पा रहे होंगे। इसको हम सेट करेंगे अभी। देखिए वापस से असेंबल कर रहे हैं हम इसको। आप देख रहे हैं बेरिंग हमने फ्री कर दिए, ग्रीसिंग कर दी। अब इसको असेंबल करेंगे, जिस प्रकार से हमने डिसअसेंबल किया था उसी प्रकार असेंबल कर लें। अगर आपको तजुर्बा अच्छा है तो दोस्तों आप इसको खोल सकते हैं, लेकिन आपको तजुर्बा अच्छा नहीं है तो आप इस पर मार्किंग कर लीजिए। मोटर पहले बोल्ट खोलने से पहले तीनों चीज़ों पे एक पेंसिल से लाइन खींच लीजिए, जिससे कि ये हो कि आपको पता रहे कि कौन सा पार्ट कहाँ जुड़ा हुआ था। लेकिन हमने ये ऐसे ही खोल दिया है, क्योंकि मैंने तो काफ़ी सारे मोटरों को ऐसे किया है, तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। हमें आइडिया है इस चीज़ का कि किस प्रकार से असेंबल होगा। अगर आप नए हैं इस पर, तो आप प्लीज़ ये ढक्कन जो है कैप खोलने से पहले इस पर एक मार्किंग कीजिए, तीनों पे एक बराबर में। कोई मार्कर से कर सकते हैं या किसी चीज़ से लाइन खींच सकते हैं आप। तो अब इसमें हम स्टड डाल देंगे। देखिए ये स्टड जो है इनको हम वापस से लगाएंगे जिस प्रकार से हमने खोला था। ये इनको ध्यान रखना है दोस्तों कि मोटर की वाइंडिंग जो होती है उस पर टच ना हो जाए स्टड, क्योंकि वाइंडिंग पे टच होंगे तो इसमें करंट आएगा मोटर में और मोटर शॉर्ट होने के भी चांस हैं। तो इसका विशेष ध्यान रखें। ये देखिए स्क्रू हमने लगा दिया है, आप देख पा रहे होंगे। ये देखिए आमने सामने दो स्क्रू लगाएंगे, जिससे कि हमारे की मोटर का बैलेंस जो है बराबर टाइट हो और इधर उधर ना भागे। तो आमने सामने पहले दो लगाएंगे, फिर दूसरे आमने सामने दो लगाएंगे, जिससे कि हम बराबर से मोटर को टाइट कर पाएँ। ये देखिए इसमें स्क्रू टाइट कर देते हैं। ये स्क्रू मैंने लगा दिया है, दो स्टड मैंने लगा दिए हैं इसके आमने सामने के। दोनों स्टड लगाने के बाद स्क्रू लगा दिया है। अब देखिए तीसरा स्क्रू लगाऊंगा मैं। तीनों स्क्रू को लगाते टाइम विशेष ध्यान यही रखना है, मैंने आपको पहले भी बताया है कि मोटर की वाइंडिंग जो है, वाइंडिंग पे स्टड टच नहीं होना चाहिए, नहीं तो काफ़ी सारी प्रॉब्लम है इसमें आ जाएंगी। मोटर जल सकती है, मोटर ख़राब हो सकती है, करंट आपको लग सकता है, काफ़ी सारी प्रॉब्लम आ जाएंगी इसमें। तो इसका विशेष ध्यान रखना है आपको दोस्तों। ये देखिए चारों स्टड मैंने लगा दिए हैं। चारों स्टड लगाने के बाद में अब थोड़ा सा इसको सेट कर देते हैं। देखिए मैं हैमर की सहायता से बेरिंग को थोड़ा सा प्रेस कर दूंगा, बेरिंग इसमें चला जाएगा और ये अपनी जगह पे बैठ जाएगा पूरे का पूरा। आप देख पा रहे होंगे मैंने इसको सेट कर दिया है। सेट करने के बाद में अब दोबारा से मैं बोल्टों को टाइट कर देता हूँ। बोल्ट फुल टाइट करने हैं, आपको ये तो पता ही है कि अगर लूज रहेंगे तो ये बार बार प्रॉब्लम करेगा और चल भी नहीं पाएगा, क्योंकि बेरिंग का जो है लाइन जो सेट होगी वो बोल्ट टाइट होने के बाद ही सेट होगी कि बराबर से जो टॉर्क ले पाएगी। आप देख पा रहे होंगे इस प्रकार से हमें टाइट करना है। बारी बारी से चारों स्टडों को बराबर एक दूरी पे टाइट करना पड़ेगा, जिससे कि हमारा जो कवर है बिल्कुल फिटमेंट में बैठ जाए। इसमें हल्की हल्की कॉलर होती है, कॉलर के ऊपर बैठाना बहुत ही ज़रूरी है। अगर कॉलर पे हम नहीं बैठाएंगे
तो भी हमारी मोटर घूम नहीं पाएगी। तो इसका विशेष ध्यान रखना पड़ेगा आपको। ये देखिए, आप देख पा रहे हैं, हम इसको टाइट कर रहे हैं। टाइट करने के बाद में हम आगे बढ़ेंगे। पहले इनको पूरा टाइट कर देता हूँ प्लायर की सहायता से। ये देखिए, आप देख पा रहे हैं दोस्तों, वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, लेकिन अभी हैमर से थोड़ा ठोक देंगे। अब चेक करेंगे शाफ्ट को घुमा के कि कहीं जाम तो नहीं चल रहा है। देखिए, हल्के हल्के अगर कॉलर नहीं बैठेगा तो भी प्रॉब्लम आएगी। कॉलर बैठाने पड़ेंगे हमें हल्की हल्की चोट लगा के। चोट बिल्कुल हल्की लगाएं, ज़्यादा तेज़ ना लगाएं, क्योंकि कास्ट आयरन की बॉडी होती है, बॉडी क्रैक हो जाएगी। तो इसका भी विशेष ध्यान रखें आप। ऐसा नहीं है कि आप डायरेक्ट दबा के चोट लगा दें और बॉडी क्रैक हो जाए और फिर कहें जी बॉडी क्रैक हो गई है। अब देखिए, मैं थोड़ी शाफ्ट पे चोट मार रहा हूँ, जिससे कि हमारा बैरिंग जो है फ्रंट वाला अपनी पोजीशन ले ले। देखिए, मोटर बिल्कुल फ्री हो गई है। हाथ से घुमाने पे पता लग जा रहा है कि मोटर फ्री हो गई है। तो स्टडों को बराबर टाइट कर देंगे, थोड़ा हल्की चोट लगा के इसको सेट करते रहेंगे। ये देखिए, मोटर का हाथ से आइडिया ले लें, कोई आवाज़ ना हो, कुछ ना हो। तो अब मोटर सेट हो गई है, स्क्रू सेट हो गया। पीछे का हम जो बैरिंग कैप है उसको लगा देते हैं वापस से। ये देखिए, बैरिंग कैप को हम टाइट कर दे रहे हैं। बैरिंग कैप को टाइट करने के देखिए दोस्तों, अब मैं आपको चला के दिखा दूं मोटर को। आप देख पा रहे हैं, देखिए मोटर चल रही है, कोई स्मूथ आवाज़ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, बिल्कुल ऐसे चल रही है कि कोई इसमें दिक्कत थी नहीं। तो मेन हमारी प्रॉब्लम वही थी दोस्तों कि हमारी मोटर में जो है बैरिंग जाम था। मैंने कनेक्शन करके इसको चला के घुमा के आपको दिखा दिया है। देखिए, मैं आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए, अब मैं पहले फैन ब्लेड लगा देता हूँ। फैन ब्लेड लगा के घुमा के दिखाऊंगा आपको, जिससे कि आपको क्लियर दिखे, क्योंकि शाफ्ट पे आपको दिख नहीं पा रहा है सही से। शाफ्ट स्लो स्पीड में दिख रहा है, लेकिन फैन ब्लेड जब लग जाएगी तो उसके बाद में एक्चुअल इसकी स्पीड का पता लग जाएगा हमें कि एक्चुअल कितनी स्पीड पकड़ रहा है। ये देखिए, मैंने फैन ब्लेड लगा के हल्का इनको टाइट कर देता हूँ। ये टाइट करना भी ज़रूरी है, अगर नहीं किया तो हो सकता है ब्लेड निकल के बाहर निकल के लग जाए, ब्लेड टूट जाए या मेरे को चोट लग जाए। ये देखिए, मैंने टाइट कर दिया। अब हाथ से घुमाने पे पहले देख पा रहे थे आप घूम नहीं पा रही थी मोटर, अब बढ़िया से घूम रही। देखिए, साइड में आप देख पा रहे हैं, बोर्ड में मैं वायर लगाऊंगा इसका। ये देखना, वायर जैसे ही लगाएंगे वैसे ही मोटर चलेगी। ये देखिए, देखिए स्पीड कितनी बढ़िया है। आप देख पा रहे होंगे कि जो पहले बिल्कुल नहीं चल पा रहा था, हाथ से धक्का लगाने पे भी नहीं चल रहा था, उसके बाद में स्पीड कितनी बढ़िया आई है मोटर की। तो इस प्रकार से दोस्तों आपने ग्रीसिंग करने का और बैरिंग चेंज करने का पूरा एक्सपीरियंस आपने इसमें देखा है कि भाई बैरिंग किस प्रकार से चेंज हो सकता है, ग्रीसिंग। अब हम इसको वापस से असेंबल कर देते हैं इसकी बॉडी के अंदर। देख पा रहे हैं आप, बॉडी के जो चारों माउंटिंग के बोल्ट हैं उनको वापस से लगा देते हैं। वापस से लगाने के बाद में मोटर हमारा जो कूलर है उसमें ग्रीसिंग का जो काम है वो पूरा हो गया है। तो इस प्रकार से दोस्तों, अगर आपके भी कूलर में प्रॉब्लम है तो आप अपने घर पर कर सकते हैं, या आपके दोस्त पे किसी भी कूलर में प्रॉब्लम आ गई है तो आप हमारी वीडियो को शेयर कर दीजिए। वो भी इसकी सहायता से अपना इजीली कूलर में बैरिंग में जो है ग्रीसिंग कर सकते हैं या बैरिंग को रिप्लेस कर सकते हैं। तो इससे काफ़ी सारा फ़ायदा उनको भी हो जाएगा, क्योंकि कूलर उठा के ले जाना मैकेनिक के पास में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, क्योंकि ये बहुत बड़ी चीज़ है, कोई छोटी चीज़ नहीं है। फ़ैन को तो दोस्तों हम हाथ में लेके कैसे भी लेके निकल सकते हैं, लेकिन कूलर को तो हम लेके भी नहीं जा सकते, बाइक वगैरह पे भी नहीं लेके जा सकते। ये सबसे बड़ी इसकी प्रॉब्लम है। तो कूलर के इसलिए हमने वीडियो बनाया है कि आप इजीली अपने घर पे इसको रिपेयर कर सके। और आगे भी मैं इस प्रकार की फ़ैन वगैरह की वीडियो आपको बना के शेयर करता रहूँगा, जिससे कि आपको इजीली ज़्यादा से ज़्यादा अपने घर पे ही काम कर पाएँ। घर पे काम करेंगे तो दोस्तों आप भी सीखेंगे, और आगे भविष्य में कभी दिक्कत आएगी तो आप उसी चीज़ को इजीली कर सकेंगे, या अड़ोसी पड़ोसी को भी किसी को आपको हो सकता है हेल्प की ज़रूरत पड़े तो आप हेल्प कर सकें। देखिए, कूलर बिल्कुल फ्री घूम रहा है। मैंने बॉडी को टाइट कर रहा हूँ, अभी घुमा के आपको दिखाया था कि फ्री चल रहा है हमारा कूलर। आप देख पा रहे हैं, बॉडी टाइट कर देते हैं। बॉडी टाइट करने के बाद में अब ज़्यादा कुछ इसमें काम है नहीं, मैं आपको चला के दिखा दूंगा, जिससे कि आपको भी लग जाए कि हाँ यार कूलर सही हुआ है। देखिए, मैं इसके 2 वायर जो मैंने निकाले थे न्यूट्रल फेस, वो कनेक्शन जोड़ देता हूँ। टेप मैं बाद में लगा दूंगा। चलो मैं आपको एक बार चेक करवा देता हूँ इसको। देखिए दोस्तों, कूलर मेरा ईजीली चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस प्रकार दोस्तों हमने बैरिंग ग्रीसिंग और बैरिंग चेंज करने की कंडीशन को जाना। आप लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।